शहर की तेज रफ्तार में एक छोटा पप्पी फुटपाथ पर ट्रैफिक के शोर के बीच बैठा रहता था। उसके सामने बड़ी बड़ी इमारतें थीं, लेकिन रहने को उसका अपना कोई कोना नहीं था। दिन भर वह चाय की दुकान के पास बैठकर लोगों के गिराए बिस्कुट के टुकड़ों का इंतजार करता। कई बार गाड़ियां पास से निकलती और वह डर से आंखें बंद कर लेता। एक शाम एक स्कूल से लौटता बच्चा रोज की तरह उसे देखने आया, लेकिन उस दिन पप्पी हिला नहीं। बच्चा चुपचाप उसके पास बैठ गया। पप्पी ने सिर उठाकर पहली बार किसी को बिना डर के देखा। उसी खामोशी में दोनों को समझ आ गया, अकेलापन बांट लेने से कम हो जाता है।